यह है विदेशी साल। ये आप अपना घर बना रहे हैं व्यक्तिगत, ये विदेशी साल टिम्बर मटेरियल से आप परचेज कर सकते हैं। और ये सूरैक यहाँ पर बनाए जाते हैं। सूरैक 150 रुपये का है। ये यहाँ पर मशीनें लगी हुई देखिए। कब बना रहे हैं आप अपना घर? यह है टिम्बर मटेरियल, सागौन, साल, तुन, ये मशीन चल रही है यहाँ पर। आज हम देहरादून के रेलवे रोड के पीछे वाली गली में कंसल टिम्बर मटेरियल के यहाँ, जहाँ पर इस तरह से काम जो है चल रहा है। तो बनाइए अपने घर को, वुडन टेक्सचर दीजिए, खूबसूरत घर बनाइए और आइए कंसल टिम्बर मटेरियल के पास। धन्यवाद।